दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम अंग्रेज सिंह। आइए आज हम मिलते हैं एक बड़े ज़बरदस्त टेस्टिमोनियम के साथ। हमारे ये फ़ोटो आप देख रहे होंगे, ये एएसआई साहब हैं। एएसआई सर अपना नाम क्या है सर? राकेश कुमार। राकेश कुमार जी इनका नाम है। और आपको सर प्रॉब्लम क्या क्या आई थी बॉडी में? मैं ना बोल नहीं सकता, थोड़ा कम ही बोला जाता। आप बोल नहीं पाते? हाँ, समझ रहे हैं हम आपको। फूड पाइप वगैरह और ये नाली लगी हुई है, आप बोल नहीं पाते हो। और आप इस तरीके से ये देखिए वॉकर के साथ आप चलते हो। और आपको कैंसर की प्रॉब्लम कब आई थी सर? 2 साल हो गए। 2 साल से कैंसर की प्रॉब्लम थी। और पैरालिसिस कब आया था? पैरालाइज भी वही गया 2 साल, पूरे 2 साल। 2 साल पैरालिसिस को भी हो चुके हैं। और इनको दोस्तों हमारे डॉक्टर अवतार सिंह जी हैं, जिन्होंने इनको रेनाटस प्रोडक्ट यूज करने के लिए दिया था। डॉक्टर अवतार सिंह जी ने कौन सा प्रोडक्ट दिया था सर, दिखाएंगे? इनको मैंने दिया था जी रेनाटस। इनको 2 साल से ट्यूमर था, वीकनेस बहुत ज्यादा थी, कब्जी रहती थी, बलगम बहुत ज्यादा थी। ये देखो सेक्शन मशीन है, ये पूरी भर जाती थी सेक्शन मशीन। दिन में बहुत ज्यादा बलगम आती थी, बहुत ज्यादा बुरा हाल था। और ये सीढ़ियाँ नहीं चढ़ पाते थे, बहुत ज्यादा वीकनेस थी। ये हमारे दोस्त भी हैं, हमारे ऑफिसर भी हैं, बहुत बड़े हुए इंसान हैं, बहुत अच्छे इंसान हैं, बहुत ही अच्छे इंसान हैं जिनको हम बता ही नहीं सकते। तो इनको मैंने ये जूझ करने के लिए दिया था। और दोस्तों अब ये बिल्कुल ठीक है। रघुनाथ मंदिर की बैक साइड इनका घर है, 3री मंजिल पे भाग के चढ़ रहे हैं। बलगम इनकी बिल्कुल खत्म हो गई है ना मात्र। और कब्जी पता ही नहीं है भी कब्जी थी या इनको दी। पैरालाइज भी ठीक हो गया, बिल्कुल ठीक है। अब आकर से भी नहीं चलते। और वो खुद नई गाड़ी ली उन्होंने, नई गाड़ी चला के लेके आए एजेंसी से। देख लो भाई साहब। सर आपको क्या क्या राम आया इस प्रोडक्ट लेने से, और कितने टाइम से आप ले रहे हो? कब्ज ठीक हुई मेरी। ओके। और एनर्जी मिली है मेरी। एनर्जी लेवल बढ़ा आपका? जो चेस्ट में बलगम थी, बलगम और रेशा, अच्छा, वो थोड़ा कम हो गया। ठीक है ठीक है। बहुत कम हो गया। और अब इसको कितने दिनों से आप यूज कर रहे हो प्रोडक्ट को, रेनाटस वाले को? वही गए 3 महीने। अच्छा, 3 महीने हो गए। 3 महीने हो गए। अच्छा, ये कर रहे हो आप रेनाटस, यानी 3 महीने में आपने इसको यूज करने से आप गाड़ी भी ड्राइव करने लग गए हो, चलने लग गए हो, सीढ़ियाँ चढ़ने लग गए हो। और जो पेट की समस्या थी कब्ज की आपकी, वो ठीक हो चुकी है ऐसे? ठीक है। हाँ, तो दोस्तों देखिए, दोस्तों ये हरियाणा पुलिस है, इनके सामने हम झूठ नहीं बोल सकते। पंजाब पुलिस, सॉरी। हाँ। इनके सामने हम झूठ नहीं बोलते। और ये चटाला जी के गनमैन भी हैं, इनके साथ हम झूठ नहीं बोल सकते। चटाला साहब के गनमैन रहे हैं और पंजाब पुलिस हैं ये। और अब ये ऐसा ही है। और एएसआई हैं इस समय, तो रिटायर हो चुके हैं। और प्रॉब्लम कब किसके पास आ जाए कोई पता नहीं होता सर दोस्तों। और मैं आप सभी को इतना ही कहना चाहूँगा कि आप भी इस प्रोडक्ट को यूज करिए, रेनाटस प्रोडक्ट को आप यूज करिए। और आपका बीमारियों पर लगने वाला ये प्रोडक्ट पैसा बचा सकता है। थैंक यू, धन्यवाद। रॉकिंग रेनाटस।